Hello dear students and welcome back to English with Professor Tabassum. If you are new to my channel, then let me tell you that on this channel I'll be covering up the complete syllabus for intermediate first year and second year English. I'll be explaining you in two languages, that is English and Hindi or Urdu, okay? So in our previous video we have discussed the Happiness and a Red Red Rose poem. I have also discussed the annotations for Happiness poem. If you have not yet checked out, you can check out our playlist. In today's video, we'll be discussing a Red Red Rose poem's important annotations and question and answers. So let us begin with the first annotation. Oh, my love is like a red red rose that's newly sprung in June. यानी कि मेरा प्यार एक लाल गुलाब की तरह है जो कि अभी अभी ब्लूम हुआ है जून के महीने में. स्प्रंग मीन्स ब्लूम. सो एज़ यू नो फॉर एनोटेशंस वी हैव फोर पार्ट्स. फर्स्ट इज द रेफरेंस एंड देन वी हैव द कॉन्टेक्स्ट, द एक्सप्लेनेशन एंड देन द जनरल रेलेवेंस. जनरल रेलेवेंस इज ऑल्सो नोन एज द क्रिटिकल कॉमेंट. सो लेट अस सी द फर्स्ट वन. Introduction or reference. This couplet comes from Robert Burns poetry A Red Red Rose. It is one of the best English poetry lyrics. It's a tribute to the speaker's lover to whom he promises eternal love and devotion. Over here couplet means two lines are given which are rhyming with each other. Okay, it's called couplet. यानी कि इंट्रोडक्शन या रेफरेंस में हमें लिखना होता है कि ये जो दो राइमिंग लाइंस है यानी कि कॉपलेट है, ये रॉबर्ट बर्न्स की पोएट्री अ रेड रेड रोज से लिए गए हैं और ये वन ऑफ द बेस्ट इंग्लिश पोएट्री लिरिक्स है और ये के एक ट्रिब्यूट है, एक सम्मान है जो स्पीकर है, जो ऑथर है उसके लवर के लिए, जो कि वो स्पीकर जो है वो प्रॉमिस करता है एटर्नल लव एंड डिवोशन, यानी कि नेवर एंडिंग लव एंड डिवोशन. Let us see the context. In this poem, the poet expresses his deep love for his beloved. Since she is extremely beautiful, he compares her to a just bloomed rose and sweet melody. यानी कि इस poem में जो speaker है वो express करता है deep love उसकी beloved के लिए, उसकी bonny lass के लिए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और जो स्पीकर है वो उसकी बोनी लास यानी कि ब्यूटीफुल यंग वुमेन को कंपेयर करता है एक अभी अभी खिले हुए गुलाब की तरह और वो उसे एक मेलोडियस सॉन्ग से भी कंपेयर करता है. देन नेक्स्ट इज एक्सप्लेनेशन. एक्सप्लेनेशन ऑफ व्हाट? दीज टू लाइन्स, ओ माई लव इज लाइक अ रेड रेड रोज एंड दैट्स न्यूली स्प्रंग इन जून. द पोएट कंबाइंस द इटर्नल नेचर of love with the impermanence of life. The speaker begins by comparing his love to a rose using a simile. Means the poet over here is comparing his never ending nature of loving his bonny lass, his young woman, with the impermanence of life. Impermanence means what? Impermanence means that life is not going to be forever, right? Everyone has to die. But he is saying, the author is saying that his love is eternal. The speaker begins by comparing his love to a rose using a simile. If you see over here, like is used. Like, whenever we use like or as to compare things, it is called a simile. So the speaker over here is using a simile and he is comparing his love to a rose. तो यहाँ पर जो पोएट है वो कंबाइन करता है अपने नेवर एंडिंग नेचर जो उसका लव के बारे में है और जो इम्परमेंस है ज़िंदगी की, यानी कि अगर ज़िंदगी ख़त्म भी हो जाए तो उसका प्यार कभी ख़त्म नहीं होगा. और जो स्पीकर है वो अपने प्यार को एक रोज़ से कंपेयर करता है यूजिंग अ सिमिली. जब भी हम यूज़ करते हैं लाइक या एज कोई भी चीज़ को कंपेयर करने के लिए तो हम उसे सिमिली कहते हैं. तो यहाँ पर ऑथर ने टू टाइम्स इस पोएम में यूज़ की है सिमिली. पहली बार जब वो एक रेड रोज से कंपेयर करता है अपने लव को और दूसरी बार जब वो एक मेलोडियस सॉन्ग से कंपेयर करता है अपने लव को.
He compares his love to a red rose that has just bloomed in June. यानि कि वो अपने प्यार को एक लाल गुलाब से कंपेयर करता है जो कि अभी अभी ब्लूम हुआ है, अभी अभी खिला है जून के महीने में. Put it another way, the speaker's love is like a newly blooming flower in June. यानि कि अगर हम दूसरे वे में इसको बोले तो स्पीकर का जो लव है वो एक नए नए खिले हुए गुलाब की तरह है जून के महीने में. His love is vivacious and full of life. Vivacious means attractive. यानी कि उसका प्यार बहुत ज़्यादा attractive है और ज़िंदगी से भरा हुआ है, full of life. June is a popular month for weddings. यानी कि जून का महीना बहुत ज़्यादा popular है शादियों के लिए. Spring is a season of growth and fertility. और जो spring season है वो कोई भी चीज़ के grow होने के लिए मशहूर है. For example, अगर एक plant में एक bud ग्रो होता है या फिर एक फ्लावर ब्लूम होता है तो वो स्प्रिंग के सीज़न में ही होता है. तो स्प्रिंग का सीज़न जो है वो ग्रोथ एंड फर्टिलिटी के लिए बहुत मशहूर है. विच इज़ रिफ्लेक्टेड इन द नेचुरल वर्ल्ड, क्योंकि नेचुरल वर्ल्ड में नेचुरल प्रोसेस है एक. दिस वॉज अ फेवरेट सब्जेक्ट ऑफ बर्न्स एंड अपियर्स इन हिज पोएट्री एंड सॉन्ग्स. यानी कि ये रॉबर्ट बर्न्स का एक बहुत ही फेवरेट सब्जेक्ट है जिसके बारे में वो अक्सर अपने पोएट्री एंड सॉन्ग्स में बोलते हैं. लास्ट है जनरल रेलिवेंस. द पोएट प्रेजेस हिज बिलव्ड ब्यूटी एंड डिफाइंस हिज फीलिंग्स फॉर हर इन थ्री डायमेंशंस, डेप्थ, लेंथ एंड डिस्टेंस. ऑल ऑफ दिस ऑल्सो डेमोन्स्ट्रेट्स that true love never dies even when the natural phenomenon ceases to exist. Now natural phenomenon over here means the weather, the germination of seeds or any other natural process which is happening in the nature. Ceases means to stop, okay? So even if these natural phenomena stop, his love is never going to stop. The general relevance is also called as critical comment. You become the critique here and you speak about what you know about the poem. So यहाँ पर poet जो है वो तारीफ करता है अपनी bonnie lass की, अपनी beloved beauty की, और वो बताता है, define करता है अपने feelings अपनी young woman के लिए three dimensions में, यानी कि तीन हिस्सों में. पहला है depth यानी कि गहराई. सेकेंड है लेंथ यानी कि कितने लंबे समय तक ये चलने वाला है. एंड डिस्टेंस यानी कि व्हेन दे गॉट सेपरेटेड. एंड ही डेमोन्स्ट्रेट दैट ट्रू लव नेवर डाइज. और स्पीकर कहता है कि सच्चा प्यार कभी नहीं मरता है, चाहे नेचुरल फिनोमिनन सीज क्यों ना हो जाए, यानी कि रुक क्यों ना जाए, फिर भी उसका प्यार कभी ख़त्म नहीं होगा. और इसी दौरान वो बहुत सारे प्रोमिसज़ करता है, राइट, पोएम के अंदर, लाइक वेन द सीज ड्राई एंड द रॉक्स विल मेल्ट, बिकॉज दीज थिंग्स आर नेवर गोइंग टू हैपन. बट ही सेज ऑल दीज थिंग्स बिकॉज ही जस्ट वॉन्ट्स टू प्रूव दैट हिज लव इज एटर्नल. लेट अस सी द सेकेंड एनोटेशन. ओ माई लव इज़ लाइक द मेलोडी दैट स्वीटली प्लेड इन ट्यून. यानी कि मेरा प्यार एक बहुत ही मधुर गाने की तरह है, एक मेलोडियस सॉन्ग की तरह है जिसे बहुत ही स्वीटली प्ले किया गया है ट्यून में. रेफरेंस: रॉबर्ट बर्न्स, स्कॉटलैंड्स नेशनल पोएट, रोट द पोएम अ रेड रेड रोज. इट वॉज इनिशियली पब्लिश्ड इन 1794 एज अ पार्ट ऑफ कंपाइलेशन ऑफ सेट टू म्यूजिक ट्रेडिशनल स्कॉटिश सॉन्ग्स. इट इज़ बर्न्स मोस्ट वेल नोन लव पोएम. In the reference or the introduction, it says that Robert Burns was a national poet of the place Scotland and he has written the poem A Red Red Rose, and this poem was published in 1794 and it was a set to music traditional Scottish songs compilation. Compilation means many songs were put together and a compilation was made, just like how you make remix. Similarly, this poem was a part of Scottish songs and Burns' most well-known love poetry it is, okay? Reference या introduction में हम देखते हैं कि Robert Burns जो है वो Scotland के national poet थे जिन्होंने लिखा है Red Red Rose poetry. The context: in this poem, the poet expresses his deep love for his beloved. Since she is extremely beautiful, he compares her to a just bloomed rose and a sweet melody.
means that the author is comparing his beloved bony lass young woman to a bloomed rose. Author है जो speaker है वो compare करता है उसकी bony lass beautiful young woman को एक bloomed rose से, यानी कि अभी अभी खिले हुए गुलाब से, और एक sweet melody से, यानी कि एक sweet song से. यानी कि जो poet है वो express करता है बताता है अपना सच्चा admiration, यानी कि सच्ची attractiveness towards his bony lass, towards his young beautiful woman, because of her beauty and temperament. Temperament यानी कि behavior. General relevance or critical comment. The poet praises his beloved beauty and defines his feelings for her in three dimensions, depth, length and distance. All of this also demonstrates that true love never dies even when the natural phenomenon ceases to exist. यानी कि general relevance या critical comment में जो poet है वो तारीफ करता है अपनी bony lass की, अपनी beautiful young woman की beauty की. है अपने स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स को थ्री डायमेंशंस में, यानी कि तीन हिस्सों में, डेप्थ, लेंथ एंड डिस्टेंस. डेप्थ यानी कि गहराई, लेंथ यानी कि कितने लंबे समय तक, और डिस्टेंस यानी कि जुदाई. ऑल ऑफ दिस ऑल्सो डेमोन्स्ट्रेट्स दैट ट्रू लव नेवर डाइज इवन व्हेन द नेचुरल फिनोमिनन सीजेस टू एग्जिस्ट. यानी कि जब ये नेचुरल फिनोमिनन जो है लाइक वेदर, जर्मिनेशन एंड ऑल दीज थिंग्स, इवन इफ दे स्टॉप, cease means to stop, to exist. Still, his love for his bony lass, his beautiful young woman, is never going to end. Till, my dear, till all the seas gang dry. Thi means you over here, okay? And till means until. A means all. And gang, it's the old word for go. So, and I will love you still, my dear, until All the seas gang dry. मैं तब तक चाहूँगा जब तक इस धरती के सारे समंदर सूख नहीं जाते. Now reference or introduction. Robert Burns, Scotland's national poet, wrote the poem A Red, Red Rose. It was initially published in 1794 as a part of a compilation of set to music traditional Scottish songs. It is Burns' most well-known love poem. के स्कॉटलैंड के नेशनल पोएट जो कि रॉबर्ट बर्न्स है, उन्होंने ये पोएम लिखी है अ रेड रेड रोज, एंड इस पोएम को 1794 में पब्लिश किया गया है, और ये कंपाइलेशन है बहुत सारे ट्रेडिशनल स्कॉटिश सॉन्ग्स का, और ये रॉबर्ट बर्न की बहुत ही मशहूर लव पोएट्री है. द लास्ट एनोटेशन. एंड फेयर थी व्हील माई ओनली लव, एंड फेयर थी व्हील अ वाइल. यहाँ पर फेयर थी व्हील means farewell, okay? So, अभी farewell होने वाला है. And you are my only love. Only love means जो speaker का जो love है, जो bony lass से, वो उसका इकलौता प्यार है. And अभी farewell होने वाला है कुछ ही time में, in a while. Reference or introduction. Robert Burns, Scotland's national poet, wrote the poem A Red Red Rose. It was published in 1794. It's a part of compilation of set to music traditional Scottish songs. It is Burns' most well-known love poem. Yani ki is poem ko Scotland ke national poet ne likha hai, Robert Burns ne. Poem ka naam hai A Red Red Rose, and is poem ko 1794 mein publish kiya gaya hai, aur ye ek compilation hai, yani ki ek mixture hai traditional Scottish सॉन्ग्स का, और ये रॉबर्ट बर्न की बहुत ही मशहूर लव पोएम है. नेक्स्ट इज कॉन्टेक्स्ट. इन दिस पोएम द पोएट प्रेजेस द ब्यूटी ऑफ हिज बिलव्ड एंड इवन मेक्स वेरी लवेबल प्रोमिसेस रिलेटेड टू हिज लव फॉर हर. ही वॉन्ट्स टू लव हिज बिलव्ड फॉर एवर, दैट्स वाई ही मेक्स डिफरेंट प्रोमिसेस. यानी कि इस पोएम में पोएट तारीफ करता है ब्यूटी ऑफ हिज ब्यूटिफुल यंग वुमेन बोनी लैस, एंड उसके लिए वो बहुत सारे वादे भी करता है अपने प्यार के बारे में, और वो चाहता है कि वो अपनी बोनी लास को ज़िंदगी भर प्यार करे, और यही वजह है कि इस पोएम में जो स्पीकर है उसने बहुत सारे प्रॉमिसेस किए हैं. सो लेट अस सी द एक्सप्लेनेशन नाउ. द स्पीकर वांट्स हिज बिलव्ड टू हैव अ डिसेंट लाइफ एंड अ प्रॉमिसिंग फ्यूचर ड्यूरिंग हिज टेम्प्ररी सेपरेशन. यानी कि जो स्पीकर है वो चाहता है कि उसकी जो बोनी लास है, ब्यूटिफुल यंग वुमेन है, वो एक डिसेंट और अच्छी लाइफ गुजारे,
और वो उसके फ्यूचर के लिए उसे वादे करता है। जब लोगों का सेपरेशन होने वाला होता है तब वो वादे करता है अपनी बोनी लास से कि फ्यूचर में हम साथ होंगे। ही मेक्स हर से गुड बाय, वो अपनी बोनी लास से अलविदा कहता है। ही सेज दैट ऑल्दो ही हैज़ टू लीव हर फॉर अ वाइल, ही विल सर्टनली रिटर्न टू हर, इवन इफ ही हैज़ टू टेक अ लॉन्ग जर्नी 10,000 miles। यानी कि पोएट जो है वो कहता है कि इस वक्त तो उसे अपने बोनी लास को छोड़ना होगा, लेकिन वो ज़रूर वापस आएगा, चाहे जर्नी जो सफ़र है वो बहुत ज़्यादा लंबा ही क्यों ना हो, 10,000 miles अवे ही क्यों ना हो। इन अदर वर्ड्स ही प्रोमिसज टू लव हर हाउ फार ही माइट गो। या जो पोएट है वो प्रोमिस करता है अपनी बोनी लास, अपनी ब्यूटिफुल यंग वुमेन से कि चाहे वो कितनी ही दूर क्यों ना चले जाए वो वापस आएगा अपने प्यार के लिए। लास्ट इज़ द जनरल रेलिवेंस और द क्रिटिकल कॉमेंट। The poet praises his beloved beauty and describes his feelings with intense emotions and deep feelings for her. This phenomenon of love also demonstrates that true love never dies. यानि कि जो poet है वो इसमें तारीफ करता है अपनी बोनी लास की और describe करता है, express करता है उसकी deep feelings अपनी बोनी लास के लिए, अपनी ब्यूटीफुल यंग वुमेन के लिए, और उसके इंटेंस इमोशंस भी वो एक्सप्रेस करता है। और ये जो फिनोमिनन है यानी कि ये जो फैक्ट है प्यार के बारे में, वो ये भी दर्शाता है कि जो सच्चा प्यार है वो कभी नहीं मरता है। व्हाट यू कैन डू इज़ यू कैन लर्न अ कॉमन रेफरेंस, अ कॉमन इंट्रोडक्शन एंड अ कॉमन जनरल रेलिवेंस और अ कॉमन क्रिटिकल कॉमेंट। इंट्रोडक्शन एंड क्रिटिकल कॉमेंट यू कैन लर्न फॉर All the annotations. First question, how's the feeling of love expressed in a red red rose? यानी कि जो love की जो feeling है उसे किस तरह express किया गया है a red red rose poem में? Red red rose, Burn expresses romantic love. As the poem's title suggests, he is passionately in love at that time. Red rose is a metaphor for his feeling that his love is in full bloom. It is at its peak like a beautiful rose that blooms in June. अब जो title है इस poem का वो एक metaphor है, यानी कि बिना like और as word use किए poet के प्यार को एक गुलाब से compare किया गया है जो कि अभी अभी खिला है जून के महीने में। He then compares his love to a pleasant melody and promises to return to her after that temporary separation. और फिर जो poet है वो वादा करता है अपनी बोनी लास से, अपनी beautiful young woman से, कि separation के बाद भी वो उससे मिलने आएगा वापस, और वो अपने प्यार को एक melodious song से compare करता है। He assures her that he will join her regardless of how long the journey is. वो उसे convince करता है, वो इसे श्योरिटी देता है कि चाहे जर्नी या सफ़र कितना ही लंबा क्यों ना हो वो वापस ज़रूर आएगा। बर्न्स पोएम इज़ मेरली एन एक्सप्रेशन ऑफ हिज फीलिंग्स टूवर्ड्स अ वुमन, रिटन इन अ ब्यूटिफुल वे विद ओवरडन मेटाफर्स। यानी कि रॉबर्ट बर्न की ये पोएम ये एक्सप्रेशन है उसकी फीलिंग्स जो कि एक वुमन के लिए है, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत तरीके में लिखा गया है विथ ओवर डन मेटाफर्स, यानी कि मेटाफर्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर टू, वाई इज़ लव कम्पेयर टू अ रेड रेड रोज़, यानी कि प्यार को क्यों कम्पेयर किया गया है एक लाल गुलाब से? इन द पोएम लव इज़ कम्पेयर टू अ रेड रेड रोज़ बिकॉज लव एंड रोमांस आर द मोस्ट पॉपुलर एसोसिएशंस विथ रोजेस। यानी कि लव को इस पोएम में एक लाल गुलाब से इसलिए कंपेयर किया गया है क्योंकि एक लाल गुलाब को अक्सर लोग सिंबलाइज करते हैं लव एंड रोमांस के बारे में। हाउएवर अ रोज़ मेटाफोरिकल मीनिंग इज़ आल्सो इन्फ्लुएंस्ड बाय इट्स कलर, और लोग प्यार से लाल गुलाब को इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि वो लाल कलर का है। इसलिए फॉर एग्ज़ाम्पल पिंक रोजेस रिप्रेजेंट थैंक्स, एडमिरेशन एंड डिलाइट। यानी कि जब जब हमें थैंक यू बोलना होता है या फिर हम किसी को एडमायर करते हैं या हम किसी से डिलाइटेड फील करते हैं तो हम पिंक रोज़ देते हैं। सिमिलरली वाइट रोज़ प्योरिटी और इनोसेंस के लिए है, और जो रेड रोज़ है द रेड रोज़ इज़ अ रोमांटिक एंड लव सिम्बल, और लाल गुलाब को
प्यार से जोड़ा जाता है, एक लव सिंबल समझा जाता है। इट इज़ अ सिंबल ऑफ ट्रू लव, एक सच्चे प्यार का सिंबल है एक रेड रोज़। और द रेड रोजेज आर स्पेशली यूज्ड बाय लवर्स एज वैलेंटाइंस रोजेज ऑन वैलेंटाइंस डे। और लवर्स भी अपने वैलेंटाइंस को वैलेंटाइंस डे पर रोजेस ही गिफ्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये प्यार को सिंबलाइज करता है। एडिशन, रेड इज सीन एज अ कलर ऑफ पैशन, सो टू एट्रीब्यूट दैट कलर टू द रोज ट्वाइस इन अ रो एड्स अ सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ पैशन टू द रोमांस, सो मच दैट द कलर मस्ट बी रिपीटेड। यानी कि इस पोएम में जो रेड कलर है वो पैशन को दर्शाता है, पैशन यानी कि स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स। और ये जो स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है उनके बारे में जो टाइटल है उसमें दो बार बोला गया है, अ रेड और रेड रोज़। दो बार रेड रोज़ यूज़ करने का मतलब ये है कि फीलिंग्स जो है ऑथर की वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है रिलेटेड टू रोमांस, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि वो कलर को रिपीट करता है टाइटल में। आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन। दिस स्पीकर प्रॉमिस इन अ रेड रेड रोज़, यानी कि जो स्पीकर है वो क्या प्रॉमिस करता है अ रेड रेड रोज़ पोएम के अंदर। द पोएट इज़ इन डीप लव विथ हर बिकॉज शी इज़ क्वाइट ब्यूटिफुल, यानी कि जो पोएट है वो बहुत ही गहरे प्यार में है अपनी बोनी लास से, क्योंकि जो बोनी लास है जो ब्यूटिफुल यंग वूमेन है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ही प्रोमिसज दैट ही विल अडोर हर अनटिल ऑल ऑफ द वर्ल्ड्स सीज हैव ड्राइड अप एंड ऑल ऑफ द माउंटेन्स हैव मेल्टेड ड्यू टू द सन्स हीट। यानी कि जो पोएट है वो अपनी बोनी लास से वादा करता है, वो उसे अडोर करता है कि जब तक इस दुनिया के सारे समंदर सूख नहीं जाते और सारे माउंटेंस मेल्ट नहीं हो जाते सूरज की गर्मी से, तब तक वो अपने बोनी लास को अपनी ब्यूटीफुल यंग वुमेन को चाहेगा। फाइनली ही बिड्स हर फेयरवेल, यानी कि फाइनली वो दोनों सेपरेट हो जाते हैं। ही इज़ गोइंग ऑन अ लॉन्ग जर्नी, जो स्पीकर है वो बहुत ही लंबी जर्नी पर जाने वाला है। बट ही अश्योर्स दैट ही विल सर्टनली रिटर्न बैक टू हर बाई ऑल मीन्स हाउएवर लॉन्ग द जर्नी इट माइट बी। यानी कि चाहे सफ़र कितना ही लंबा क्यों ना हो, स्पीकर जो है वो वादा करता है अपनी ब्यूटिफुल यंग वुमेन से कि वो उसके पास वापस ज़रूर आएगा। सो स्ट्रॉन्ग इज़ द स्पीकर्स पैशन फॉर हिज बिलव्ड, यानी कि इतना स्ट्रॉन्ग पैशन है, यानी कि इतने स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है स्पीकर के अपने बोनी लास के बारे में, अपने बिलव्ड के बारे में। Describe the speaker's devotion to his beloved as expressed in the last two lines of a red red rose. जो speaker है वो किस तरह devoted है, किस तरह loyal है अपनी beloved के लिए, अपनी बोनी लास के लिए, और वो किस तरह इस poem के last two lines में express किया गया है, बस वही हमें describe करना है। In the last two poems, in the last two lines of the poem, the poet says that although he has to leave her for a while, he will certainly return to her even if he has to take a long journey 10,000 miles. यानी कि इस poem के last two lines में जो poet है वो कहता है कि हाँ हमें अलग होना है, इस वक्त मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ लेकिन मैं वापस ज़रूर आऊँगा, चाहे ये जो journey है वो बहुत ज़्यादा लंबी ही क्यों ना हो, 10,000 miles मैं तुमसे दूर ही क्यों ना हो। During that temporary break, the speaker wishes her well. यानी कि इन लोगों के सेपरेशन के दौरान जो स्पीकर है वो अच्छा विश करता है, वो चाहता है कि उसकी जो बोनी लास है, जो ब्यूटिफुल यंग वुमेन है, वो पीस में रहे, एट माइंड दैट द स्पीकर इज गोइंग टू रिटर्न टू हर। द स्पीकर री अफर्म्स his or her faithful love by pledging to return even though the journey is long and hard. यानी कि स्पीकर अपने बोनी लास को फिर से अश्योरेंस देता है, उसे कन्विंस करता है कि उसका जो प्यार है वो बहुत ही लॉयल है, बहुत ही फेथफुल है, और जर्नी चाहे कितनी ही लंबी और मुश्किल क्यों ना हो वो वापस ज़रूर आएगा। इन अदर वर्ड्स ही प्रोमिसज टू लव हर हाउ फार ही माइट गो, और दूसरे वर्ड्स में अगर बोला जाए तो जो स्पीकर है वो वादा करता है अपनी बोनी लास से कि वो वापस ज़रूर आएगा चाहे वो कितनी ही दूर क्यों ना चले जाए।